मिस्टर प्रयाग जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। आप कॉल मिस मत करिएगा। आपका प्रयाग जी, आपका कॉल कट जाएगा। कहाँ पे हैं आपका गर्लफ्रेंड? आपको बहुत दिल से कॉल कर रहे हैं। प्लीज़ प्रयाग जी, आप 1 मिनट समय निकालिए और जल्दी ही बात कर लीजिए। आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। प्रयाग जी, आप कहाँ पे हैं? आपका गर्लफ्रेंड आपको बहुत दिल से कॉल कर रहे हैं। जल्दी आप जाकर कॉल को रिसीव कर लीजिए। कॉल आपका मिस हो जाएगा। प्लीज़ 1 मिनट समय निकालिए और जल्दी ही बात कर लीजिए प्रयाग जी।